हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। साथियों, मौसम बदलने के कारण हमारे छोटे छोटे बच्चों के खांसी हो जाती है या बड़े बुज़ुर्ग या महिलाओं के कोई खांसी हो जाती है, तो मैं उसके लिए आज आपको बहुत अच्छी एक सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। यह जो सिरप मैं दिखा रहा हूँ साथियों, इसका जो नाम है टॉक्सेक्स DMR नाम है। यह यदि बच्चों के मौसम बदलने से खांसी हो रही हो तो आप इसमें से 5 साल तक की उम्र के बच्चों को 5 ml दवाई लेकर उसमें थोड़ा सा गर्म गुनगुना पानी मिला लेना और उस बच्चे को 3 दिन तक लगातार देना। इससे उस बच्चे की खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी जो मौसम बदलने के कारण हुई है। या बड़े बुजुर्ग या महिला के खांसी होती है तो इसी दवाई को 7 ml गर्म पानी के साथ मिलाकर को ले लेने से वो खांसी 3 दिन में बिल्कुल सही हो जाएगी। और साथियों, आप यदि गले में खरांश हो रही हो तो इस दवाई को ठंडे पानी के साथ 7 ml मिलाकर लेने से गले की खरांश में भी आराम मिलता है। साथियों, यदि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।